Welcome on Vigyan. You are here with Hardeep Singh and we are studying about the climate and weather. And in this video, we will mainly concentrate on the adaptation of the animals in the tropical rainforests. So we will start with the adaptation in the elephants. इन द एलिफेंट्स आप देख सकते हैं इसकी बैकग्राउंड से लगभग इसका रंग मिलता होता है. द स्किन कलर जो है वो जंगल में प्लांट्स की बॉक्स के साथ मिल जाती है, तने की छाल के साथ मिल जाती है, जो इसको हेल्प करती है छिपने के बीच में. तो दैट इज़ कॉल्ड द कैमोफ्लेज. द स्किन कलर ऑफ द एलिफेंट्स रिजेंबल द बैकग्राउंड दैट इज़ बार्क ऑफ ट्रीज दैट हेल्प देम टू हाइड देमसेल्फ इन द सराउंडिंग. तो फर्स्ट आ गया इसके अंदर स्किन कलर जो इसको बचा के रखता है. सेकेंड, ट्रंक. ट्रंक क्या होती है इसकी? सूंड. ट्रंक इज़ लॉन्ग दैट इंक्रीज द सेंस ऑफ स्मेल. जो इसकी सूंड है ये सूंघने की क्षमता को तो बढ़ाती है, साथ में इट इज़ आल्सो यूज फॉर पिकिंग द फूड. खाने को उठाने का काम करती है. कैरिंग द मटेरियल्स, सामान को उठाती है. ब्रेक द ट्विग्स प्रेजेंट एट हाइट. जो ऊपर ऊंची ऊंची टहनियाँ होती हैं उनको तोड़ के भी एलिफेंट ईजिली खा लेते हैं. तो देखिए इसकी जो सूंड है एक तो सूंघने में हेल्प की, टहनियाँ तोड़ने में हेल्प की, सामान उठाने में हेल्प की और खाने की चीज़ को उठा के मुंह में डाल रही है. तो इतनी काम कौन कर रही है? इसकी सूंड का कमाल है. देन इट हैव टू टस्क टू पील द बार्क दैट एलिफेंट लव टू ईट. बार्क क्या होती है? प्लांट की छाल जो होती है, इट इज द स्किन ऑफ द प्लांट. उसको कौन छीलता है? एलिफेंट छील रहे हैं. किसकी हेल्प से छीलेंगे? विद द हेल्प ऑफ टस्क. जो बाहर की दांत होते हैं उनसे ये छील लेते हैं और फिर उनको खा लेते हैं. तो दिस इज आल्सो वन ऑफ द ग्रेट एडेप्टेशन इन द एलिफेंट्स. लार्ज ईयर्स हेल्प इट टू लिसन द फीबल साउंड. इसके कान देखिए कितने बड़े बड़े होते हैं. बाहर का जो कान है, पिन्ना है, वो कितना बड़ा होता है. इससे छोटी से छोटी धीमी से धीमी आवाज़ को ये सुन लेता है. सेकेंडली इट दे एक्ट एज ए फैन. इसकी बॉडी में जब बहुत गर्मी होती तो अपने पंखों को आगे पीछे करके हवा चला लेता है. उससे कारण इसको क्या महसूस होता है? कूल. तो ह्यूमिड हॉट इन्वायरमेंट ऑफ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में भी ये कूल फील करता है. तो ये थी एलिफेंट के अंदर अडाप्टेशन. कलर क्या है इसका? रंग ऐसा है जैसे प्लांट्स की बार का छुप जाएगा. ट्रंक सामान उठाने में, टहनियाँ तोड़ने में, मुंह तक खाना पहुंचाने में, पानी को पीने में, हर जगह हेल्प कर रही है. जो टस्क हैं वो बार्क को छील देते हैं, प्लांट्स उसको खा लेते हैं. जो बड़े बड़े कान हैं ये छोटी से छोटी आवाज़ को सुन लेते हैं और उसके बाद इसको बचा लेते हैं. और दूसरा तो ये फ़ैन की तरह भी काम करते हैं. तो दीज आर द सर्टेन अडाप्टेशंस इन द एलिफेंट्स. अब बाकी देखते हैं कुछ और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में कौन कौन सी अडाप्टेशन रहती हैं. दिस इज़ द हाइला. ये ट्री फ्रॉग है और इसका साइंटिफिक नेम क्या है? हाइला है. अगर हम इसको देखते हैं तो रेड आइड फ्रॉग भी इसको कहते हैं. तो इसने स्टिकी पैड्स, इसके पैरों में स्टिकी चिपकने वाले पैड्स हो जाते हैं. दैट्स वाई इट कैन क्लाइंब ओवर द ट्रीज. तो ये पेड़ों के ऊपर बैठ जाता है तो ऐसा लगता है फूल ही है, तो ऊपर बैठा रहता है और अपने आप को वहाँ बचा के रखता है. सिमिलरली अगर हम इस पक्षी को देखते हैं, दिस इज टूकन. अगर टूकन को देखते हैं हम तो इसकी कैपेसिटी क्या देखिए, चोंच देखो कितनी बड़ी है. तो इट डेवलप लॉन्ग एंड लार्ज बीक. तो ऐसे फ्रूट जो दूर किसी पतली टहनी पे होते हैं तो ये बड़ी टहनी पे बैठ के अपनी चोंच से उसको तोड़ के खा लेता है. तो टूकन डेवलप लॉन्ग एंड लार्ज बीक टू रीच एट फ्रूट्स प्रेजेंट ऑन हार्ड टू रीच पॉइंट. तो ये ऐसी जगह पे इनको खा लेते हैं. और सेकंड इनमें सबसे बड़ी बात क्या है? कैमोफ्लेज. कैमोफ्लेज क्या बोला था कि जो एनिमल्स होते हैं उनका जो कई बार उनकी स्किन या उनके जो पंख हैं उनके अंदर ऐसा स्ट्रक्चर रहता है कि वो बैकग्राउंड से मिल जाते हैं. The skin color of the animals resemble a background that help them to hide themselves in the surrounding. देखिए लाइन बैठा है, बिग कैनाइंस, बिग कैट्स को देख रहे हैं आप, कैसा है? बिल्कुल जैसे पीछे बैकग्राउंड है उसकी तरह ही दिख रहा है. तो दिस इज कॉल्ड द कैमोफ्लेज. एंड आफ्टर दैट एनिमल्स हैव सेंसिटिव हियरिंग, शार्प आई साइट, थिन स्किन. कई तरह की इसमें अडाप्टेशन आ जाती है. हियरिंग की कैपेसिटी हो जाती है, आई साइट बढ़ जाती है, स्किन मोटी हो जाती है इनके अंदर. मंकीज़ में अगर आप देखते हैं, दे यूज़ द टेल एज अ फिफ्थ लिम्ब. ये अपनी पूंछ को पाँच में, अपनी जैसे हमारी दो बाहें दो टांगें हैं तो इस तरह से पाँच में लिम्ब की तरह यूज़ करते हैं. देयर हैंड एंड फीट आर डिज़ाइन टू होल्ड द ट्विग्स.
उनके हाथ और पैर टहनियों को पकड़ लेते हैं, पूंछ को पकड़ के ये लटक लेता है, तो उसके अंदर ये चेंजेस हैं। जैसे ये देख रहे हैं आप, दिस इज़ द लाइन टेल मैका। तो इसको देखते हैं हम, इट हैव सिल्वर वाइट मेन। मेन क्या होती है? जो इसके बालों के आसपास दिख रही है, जैसे किसमें लाइन के आसपास पूरे बाल होते हैं, उसको मेन कहते हैं। तो इसके नेक के आसपास सिल्वर वाइट कलर की होती है। फ्रूट्स खाता है, सीड खाता है, इंसेक्ट खाता है। तो इसने अपने एक तो अपना क्या कर दिया, स्ट्रक्चर ऐसी कर ली कि बाकी एनिमल डरने लग पड़े। दूसरा, फूड हैबिट हर तरह की बना ली, जो मिले वो खा लेना है। तो दिस इज अडाप्टेशन इन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। तो देन देयर इज अ माइग्रेशन आल्सो। व्हाट इज दिस माइग्रेशन? जैसे हम साइबेरियन क्रेन की बात करते हैं या कुछ और एनिमल्स की बात करते हैं, तो माइग्रेशन में क्या रहता है? इट इज़ अ पीरियोडिक मूवमेंट ऑफ एनिमल्स, बर्ड्स और इंसेक्ट फ्रॉम अ सर्टेन प्लेस टू अनदर प्लेस। एक पीरियड के लिए कुछ बर्ड्स, कुछ एनिमल, इंसेक्ट, फिशेस एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, इसको ही माइग्रेशन कहते हैं। देखिए एनिमल्स कैसे, जब हम वाइल्ड बीस्ट की बात करते हैं तो जब गर्मियाँ पड़ती हैं तो पानी नहीं मिलता, तो एक जगह से दूसरी जगह चल जाते हैं। साइबेरियन क्रेन्स अभी हमने पढ़ा, ठीक है, रशिया के साइबेरियन रीजन से यहाँ तक पहुँच रहे हैं। जब वहाँ पे बर्फ़ पड़ती है तो खाने को कुछ नहीं मिलता, इतनी ठंड हो जाती, तो वहाँ से उड़ के लगभग 15,000 किलोमीटर का एरिया कवर करके इंडिया में पहुँच जाती हैं साइबेरियन क्रेन्स। आप अंदाज़ा लगा लीजिए क्यों आए। यहाँ आएंगे, एग देंगे, चिक्स पैदा होंगे, बड़े होंगे, फिर उनके साथ वापस चले जाएंगे। अब क्वेश्चन ये है कि इनको यहाँ तक आने का पता कैसे चलता है? अभी तक साइंटिस्ट इस पर रिसर्च कर रहे हैं। कुछ कहते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड है, कुछ कहते हैं कि जो अर्थ की माउंटेन्स हैं, सन है, इसकी पोजीशन से पता लगता है, बट स्टिल दे आर नॉट श्योर। इवन द फिशेज़, अब फिशेज़ क्या करती हैं? वो मोस्टली जो कहाँ रहती हैं, दैट आर प्रेजेंट इन द सी, ये अंडे देने के लिए कहाँ को शिफ्ट हो जाती हैं? समुद्र से उड़ के, सॉरी सी से चल के नदियों में जाके एग्स ले करती हैं। अगर हम माइग्रेशन में इन बर्ड्स की मूवमेंट को देखते हैं कभी, तो आप देखिएगा जब भी ये उड़ते हैं, ये इस तरह से उड़ते हैं। पहले तो इनकी बॉडी खुद स्ट्रीमलाइंड है, अब देखो इन्होंने बिल्कुल एरोप्लेन की शेप बना ली। इससे क्या होगा? हवा को काटने में आसानी मिलती है। देखिए कितने इंटेलिजेंट है, हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट बर्ड्स हैं। हवा को इस तरह से आसानी से काटते हैं ताकि एयर प्रेशर कम हो। दूसरा, अगर आपने नोट किया होगा तो जो सबसे आगे पक्षी है वो थोड़ी देर के लिए थक जाता है, वो थोड़ी देर में यहाँ इन दो पक्षियों के बीच में आ जाता है, ताकि उसकी विंग्स का फोर्स अल्टीमेटली उसको थोड़ी देर में उड़ने में हेल्प मिलती है। उसकी फ़ोर्स कम हो जाती है, उसकी फ़ोर्स कम यूज़ होती है, फिर वो लास्ट में चला जाएगा। इस तरह से अपनी पोजीशन चेंज करते रहते हैं। तो ध्यान से कभी देखिएगा। तो माइग्रेशन क्यों हुई? पीरियोडिक मूवमेंट है एनिमल्स की। किससे बचने के लिए? जो भी हार्श कंडीशन ऑफ वेदर है उससे बचने के लिए, या एग्स को ले करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाने को हम क्या बोलते हैं? माइग्रेशन कहते हैं। तो अब माइग्रेशन का तीसरा कारण क्या हो सकता है? टू गेट फूड। जब अभी मैंने बात की थी कि वाइल्ड बीस्ट देखिए, जेब्रास देखिए, जब कहीं बहुत ज़्यादा सूखा पड़ जाता है, ड्रॉट हो जाता है, तो ये एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर जाते हैं। तो दीज आर द 3 रीजन्स ऑफ द माइग्रेशन। एंड so animal migrate for a variety of reasons. Migration is a behavioral adaptation that help animal survive by moving to more hospitable environment. तो ज़्यादा जो बड़ी environment होता है उधर को एनिमल का शिफ्ट करना ही माइग्रेशन कहलाता है। तो पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।